میرا اگلا سوال یہ ہے سلیم بھائی کہ بی جے ڈی پھر سے بی جے پی کے ساتھ نہیں جائے گی, اس کی کیا گارنٹی ہے؟ اس کی گارنٹی کیا ہے کہ بی جے پی کے ساتھ نہیں جائے گی؟ کیا گارنٹی ہے کہ بیجو جنتا دل بھاجپا کا ساتھ نہیں دے گا؟ اور دوسرا آپ کے کہانی میں ایک سوال تھا کہ اگر ہم بیجو جنتا دل کو ووٹ دیتے ہیں اور وہ بی جے پی سے ہاتھ ملائے تو ہم ڈائریکٹ بی جے پی کو ووٹ کیوں نہ دیں؟ یہ دو سوال آپ کے تھے, ایک کہانی کے روپ میں تھا اور ایک ڈائریکٹ سوال. تو پہلے میں اپنے ڈائریکٹ سوال پہ آتا ہوں کہ کیا گارنٹی ہے کہ بیجو جنتا دل بھاجپا سے ہاتھ نہیں ملائے گا؟ دراصل پروڈکٹس گارنٹی جو آتے ہیں نا, وہ پروڈکٹس میں آتے ہیں, موبائل فون پہ, ٹیلی فونس پہ, پروڈکٹس پہ آتے ہیں, پارٹی کی گارنٹی نہیں ہوتی. آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ہندوستان میں جتنی پارٹیاں ہیں یہ سب کانگریس سے ٹوٹے ہوئے پارٹیاں ہیں. جو کانگریس ہے وہ پیرنٹ پارٹی ہے, وہاں سے جنتا دل, وہاں سے بیجو جنتا دل, وہاں سے بھارتیہ جنتا پارٹی, ہو سکتا ہے بھارتیہ جنتا پارٹی سے انٹرنیشنل بھارتیہ جنتا پارٹی بھی ہو سکتا ہے, نیشنل جنتا پارٹی بھی ہو سکتا ہے. تو کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا وہ سمیکلن ہم ابھی نہیں کر سکتے, کیونکہ ہمارے پاس ہمارے لڑنے کے لیے, سوری میں معافی چاہوں گا, لڑنے کے لیے ہمارے کمپٹیشن کے لیے ہمارے پاس مدعا ہے, ڈیولپمنٹ مدعا ہے, وکاس مدعا ہے, سیکیورٹی مدعا ہے, لوگوں کے ساتھ رہنا ہے, ڈیولپمنٹ کرنا ہے, روڈس ہے, ڈرینیج ہے, ہاسپٹل ہے, جنم سے لے کے مرتیو تک کتنا یوجنا ہمارے پاس ہے. تو اتنی اسکیمس لے کے جب آپ آگے بڑھ رہے ہیں, اور ایک چیز میں کلیئر کرنا چاہوں گا, آپ نے سوال کیا تھا کہ مائنورٹی کے لیے کیا کیا جا رہا ہے. جی بالکل, سب سے بڑی چیز یہ ہوتی ہے کہ مائنورٹی کو ہر وہ فائدہ ملتا ہے جو میجورٹی کو ملتا ہے. تو ہمیں وہ ساری فائدہ ملتی ہے جو میجورٹی کو ملتا ہے, پلس ایک بینیفٹ ہے کہ مائنورٹی ایجوکیشن, مائنورٹی اسکالرشپ, مائنورٹی ہیلتھ, یہ ایک ایڈیشنل بینیفٹ ہے. تو ہم کو بونس ملتا ہے. تو ایک پارٹی جو ہمیں اتنا سارا مین اسٹریم اور بونس دے, ہم اس پارٹی کو یہ امید نہیں لگا سکتے کہ اس سے کسی کی ہاتھ ملانے کی ضرورت ہے. الحمد للہ ہم اتنے سفیشنٹ اور کافی ہیں, ہمیں کسی سے ہاتھ نہیں ملانا. دوسری سوال آپ کی جو آپ کے کہانی کے روپ میں تھی کہ ہم بھاجپا کو ڈائریکٹ کیوں نہ ووٹ دیں, بھاجپا نے اپنا کریڈینشل ہرا دیا ہے, غریب لوگوں کو ڈی مونیٹائزیشن کے سمے بینک پہ لائن پہ کھڑا کیا ہے, 70 آدمی کے موت کا ذمہ دار ہے. آج دنگا جو ہوتا ہے سارا, اس میں بھی بھاجپا کا ہاتھ ہوتا ہے, ایسا آپ کے میڈیا والوں کا کہنا ہے اور وہ ہم میڈیا سے ہی جانتے ہیں. میرا سوال, اگلا سوال سپر کا سب سے اسی متعلق ہے. تیسرا سوال یہ ہے کہ غریب لوگوں کے بینک میں پیسہ آنا, ایسا کچھ نہیں ہوا. تو بچپن میں میری دادی کہانی سناتی تھی, بیٹا تو بڑا ہوگا تو راجکمار بنے گا. ہم کبھی راجکمار نہیں بن سکتے, ہم انسان ہیں, انسان بنیں گے. یہ ہو سکتا تھا اگر ہماری دادی کہتی کہ بیٹا تو ایک اچھا انسان بنے گا تو وہ بہتر ہوتا, وہ صحیح جواب ہوتا. ہم راجکمار نہیں بن سکتے کیونکہ میرے باپ راجا نہیں تھے. راجکمار ایک راجا کا بیٹا ہی بن سکتا ہے. تو یہ غلط کہانی سنا کے وہ آگے نہیں بڑھ سکتی ہے. اور ہم نوین پٹنائک کے ساتھ ہیں, انشاءاللہ رہیں گے, کیونکہ اتنے سارے اسکیمس کے ساتھ بونس اسکیمس بھی ہمیں ملا ہے. آپ اپنی جانب سے جو ہے ایسیور کرنا چاہیں اپنے کمیونٹی کو, مائنورٹی کمیونٹی کو, کہ بجلی جو ہے آپ کے ساتھ ہے, کچھ اپنا آخری میسج دینا چاہیں؟ میں سب سے آخری میسج لینا چاہتا ہوں ترجمان چینل کے طور سے. جو ویورز ہم کو دیکھ رہے ہیں, جو کرسچن ویورز اور جو مسلم ویورز اور جو سکھ والے سب دیکھ رہے ہیں, تو ان کے لیے میرا ایک ہی میسج ہے کہ آپ نوین پٹنائک جی کو دیکھیے, بی جے ڈی کو دیکھیے, سنگھ چنہ کو دیکھیے, اس کو ووٹ دیکھیں بہو ماترا میں. نوین پٹنائک کا ہاتھ کے مٹھے کو مضبوط کریں. آخری کچھ خوشخبری اگر مائنورٹی سیل کے لیے اگر بی جے ڈی کی تھیلی میں ہو نکال کے سنانا چاہتے ہیں تو سنا دیجیے. سر تو بہت سارے بی جے ڈی کے تھیلی میں پروگرامس ہیں, آپ آگے چل کے دیکھیں گے کہ کیا نہیں ہے بول کر دیکھیے. سب جتنا یوجنا کیا گیا ہے, جتنا پروگرام رکھا گیا ہے, جتنا سارے ہندوستان کے کسی بھی اسٹیٹ میں دیکھ لیجیے, سب سے زیادہ ہمارے یہاں پر ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ابھی ہم سلیم بھائی نے بتایا کہ جو جنرل کے لیے جو رکھا گیا مائنورٹیز کے لیے وہی رکھا گیا, ہم لوگ کے جنرل والے کو جو فیسلٹیز مل رہا ہے کہ ہمارے مائنورٹی کو مل نہیں رہا ہے, یہ سب کوئی بات نہیں, سب فیسلٹیز ہم پا رہے ہیں. اور ہم ادھر آپ لوگوں کو ایک میسج دینا چاہتے ہیں جو میرے ویورس ہیں جو دیکھ رہے ہیں مجھ کو, کہ ہمارے مائنورٹیز جو بھی ہے, میرے کرسچنس بھائی اور ہمارے سکھ بھائی, ہمارے جو یہ جو ہے جین بھائی جو بھی ہیں, وہ ایک ہی بات ہے کہ آپ لوگ سب سوچیں کہ ہم بس نوین پٹنائک کو سنگھ کے چنت میں ووٹ دیں گے اور ان کو پھر سے لے کے آئیں گے اور ان کا سرکار بنے, پھر سے ہمارے یہ امن چین رہے. آپ دیکھیں جب سے 19 سال کے اندر کہیں بھی اوڈیسا میں دنگاؤں کا فساد ہوا نہیں ہے, پورا امن چین ہے. پولیس جو ہے ان کے کنٹرول پہ رہتی ہے, سی ایم کے انڈر میں
कोई भी किसी जात के भी परेशानी होगा सेम सेंस है उसमें आप इंटरफेरेंस करते हैं। इसके वजह से आपको देखिए कहीं भी किसी तरह का माना दंगा फिसाद कुछ झमेला होता नहीं है, छोटा हो बड़ा हो, मगर अगर चाहे फिर से भाजपा आया बीजेपी आया आप रहना मुश्किल हो जाएगा। वो तो रखेगा नहीं किसी को, पर कुछ ना कुछ काम बढ़ा के छोड़ देंगे। उनका तो बस हर भाषण में भड़काव भाषण है, कोई आदित्य योगी आदित्यनाथ जो आते हैं देखेंगे वो कुछ ना कुछ करके जाएंगे, ऐसा बात बोलेंगे दूसरों को पूरा परेशान कर देंगे। बस यही मेरा मैसेज है सबको कि मेरे व्यूअर्स जो है अपना तर्जुमान में जो देख रहे हैं उनका बहुत उनका भी बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ हमारे अपना तर्जुमान का। और व्यूअर्स को मैं कहना चाहूँगा कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में आप बीजेडी को वोट दें और सर चिन्हत को देखें, नवीन पटनायक हाथ को मुठा को टाइट करें काम करें और फिर से नवीन पटनायक को आने का मौका दें। बस मैं अपना वाहिद भाई अपने वोटर्स को बीजेडी के सपोर्टर्स को किस तरह हिम्मत बढ़ाना चाहेंगे आप अपने माइक लेके जो उसको ये कहना है जी क्या कहना चाहते हैं बीजेडी कौन पैसे किसी को बांट नहीं रहा है, बीजेडी को जो वोट मिल रहा है सिर्फ नवीन बाबू को देख के मिल रहा है, एमएलए एमपी देख के नहीं दे रहे हैं, कहीं भी दे रहे हैं कहीं भी कोई भी स्टेट में दिया तो उड़ीसा में कोई भी दे दिया वो वोट दे रहे हैं नवीन बाबू को देख कर दे रहे हैं, किसी कोई भी खड़ा हो रहा है नवीन बाबू को देखते जीत जा रहा है। तो अगले मरतबा इलेक्शन में आप देखे थे किस किस तरह जीते थे, तो इस तरह तो हम लोग उम्मीद कर रहे हैं कि 14-15 एमपी तो आएंगे ही आएंगे और कैंडिडेट को एमएलए आएंगे ही आएंगे। और हम लोग का माइनॉरिटी तरफ से कोशिश रहेगा हर वार्ड हर मतलब जो हम लोग मेरे कॉन्स्टिट्यूशन में जो आ रहा है मतलब डिस्ट्रिक्ट के अंदर में वहाँ कुछ मतलब हम लोग कमी नहीं रखेंगे, जो ऑर्गेनाइज में कमी नहीं रखेंगे, किस तरह वोट आएगा हम लोग का जनता दल को उसको हम लोग को आदमी के पास जाएंगे वो समझाएंगे कांग्रेस क्या है बीजेपी क्या है और जनता दल क्या है वो मुझे पता है तो समझाएंगे उसको। और पर्सनल जो आदमी जो हम दे 200 में वो 200 दिया तो अगला 500 दे दिया उसका रैली में चले गए 200 दे दिया फिर वो आके आज भी जनता के पीछे चले जा रहे हैं 200 पाकर चले जा रहे हैं जी। सब यूज करने वाले आदमी है सब यूजर यूज हो रहे हैं। मुस्लिम लड़का से मेरा यही कहना है मतलब बिना मतलब का 200-500 का कमा सकते हो आप यूज ना हो बहुत सारा रोजगार का मतलब हम लोग जो है खुद कर सकते हैं खुद बना सकते हैं बहुत सारा इंडस्ट्री को खुद डाल सकते हैं छोटा मोटा डाल सकते हैं। और मैं खुद अपना तरफ से हर साल मैं अपना तरफ से 10 लड़की की शादी करवाऊंगा 20,000 पे हर मतलब एक शादी पे 20,000 रुपये हर मुस्लिम वो आपका हम जो मतलब प्रेसिडेंट है मोहन भाई के तौर से और हम लोग का जो वाइस प्रेसिडेंट है आपका स्टेट जनी भाई का तो उससे हम लोग को करवाऊंगा उसको कर रहे हैं। और कुछ जो मेडिकल में जो हैं कुछ आदमी जो मेडिकल में रह रहे हैं लोग मुस्लिम आदमी हो क्या क्रिश्चन हो माइनॉरिटी का कोई भी कोई भी माइनॉरिटी कम्युनिटी में आता हो तो परेशानी में है मुश्किल है परेशानी में पैसे नहीं उसके पास मेरे जैसे करने का हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा उसके लिए 5,000 रुपये हम लोग अपना तरफ से में तो हम करते हैं। उमर बिन साहब आप किस तरह एश्योर करना चाहेंगे कि बालासोर में है कैसा लगता है फाइट किसके दरमियान किस किस पार्टी के दरमियान होगा और अपने वोटर को आखिरी मैसेज किस तरह अपील करना चाहेंगे आने वाले वक्त में जो वोट हो रहा है उसमें तो बिल्कुल आया है कि बीजेडी एक नंबर होगा। और बालासोर में यहाँ तक आपके साथ किसका टक्कर है जहाँ तक ताल्लुक है टक्कर का उसमें आपका मैं तो समझता नहीं हूँ कि आपका बीजेपी से होगा, ताहम बहुत ही कम मार्जिन के साथ में बीजेपी से होगा और कांग्रेस से होगा, यानी ट्रेंगुलर फाइट होगा मगर अच्छी खासे वोट से हमारा बीजेडी आगे आएगा और चमकेगा जरूर चमकेगा। आप वोटर को क्या अपील करना चाहते हैं? मैं वोटर से यही अपील करूंगा कि आप बिल्कुल किसी के बहकावे में ना आए, हमारा नवीन पटनायक का सोच को आप लोग अपनाएं और देखें कि नवीन पटनायक क्या कह रहे हैं और उनका क्या भरोसा है, आप क्या भरोसा दे रहे हैं, आप उन्हीं के मुताबिक काम करें, आने वाले वक्त में उनको जिताने की कोशिश करें और उनकी तरफ से जो भी उम्मीदवार खड़े हों वो एमएलए हो या एमपी हो उनको जिताना हमारा फर्ज है। हम एक सोल्जर हैं, हम एक फौज हैं बीजेडी के और हमारा काम यही है कि हम लड़ाई के मैदान में लड़ेंगे और बीजेडी को कामयाब। शुक्रिया सलीम। आखिरी आप
अपने वोटर को क्या मैसेज देना चाहेंगे, किस तरह हौसला बढ़ाना चाहेंगे, बीजेडी के पोजीशन कैसा लगता है आपको बालासोर कॉन्स्टिट्यूंसी में, सदर में और एमपी के कॉन्स्टिट्यूंसी में कैसा लगता है, किसके साथ टक्कर होगा और कैसे अपने वोटर को हौसला बढ़ाना चाहेंगे? टक्कर यानी कि लड़ाई जी, हम लड़ाई पे भरोसा नहीं करते, कॉन्टेस्ट, हम अमन और मोहब्बत पसंद करने वाली पार्टी है जी। हाँ, हमारा कंपटीशन कह सकते हैं, प्रतियोगिता कह सकते हैं, ये एक स्पोर्ट्स के रूप में हम लेते हैं, बिकॉज हमारे दल में हमने एक ही चीज सीखा है कि लड़ने से किसी का भला नहीं होता है। हाँ, कंपटीशन है, एक प्रतियोगिता है, उसमें तो फर्स्ट सेकंड थर्ड होता है, जिसमें हारने वाले को भी दुख नहीं होता और जीतने वाले को भी दुख नहीं होता है। तो इस कंपटीशन में मेरे को मेरा कंपटीटर कोई नजर नहीं आता, क्योंकि जहां एक पार्टी झूठ के बुनियाद में खड़ी है, दूसरा जो अपना क्रेडेंशियल हार चुका है, उसके साथ एक ऐसा पार्टी को कंपेयर करना जिस पार्टी के सारे स्कीम्स बच्चे से लेके मौत तक है, इसमें हर तबके को नजर दिया गया है। आपने देखा हमारे माइनॉरिटी सेल में मेरे भाई सुप्रकाश भाई मौजूद हैं, हमारे स्टूडियो में मौजूद नहीं है हमारे सरदार भाई, वो भी हमारे वाइस प्रेसिडेंट हैं, और इतना बेहतरीन पार्टी, इस पार्टी का किसी से कंपटीशन हो नहीं सकता। दूसरी बात, आपने कहा कि वोटर्स को मैं क्या मैसेज देना चाहूंगा माइनॉरिटी सेल, दरअसल हमारे वोटर सिर्फ माइनॉरिटी सेल के नहीं है, मेजोरिटी भी हमारे वोटर हैं, वो तो है। और मेजोरिटी और माइनॉरिटी दोनों वोटर को ये अच्छे से मालूम है कि हमें एक ही चीज चाहिए, एक हिंदू के दिल में जाके पूछो तुझे क्या चाहिए, उसे भी अमन चैन और शांति चाहिए, और एक मुसलमान को भी पूछो तुम्हें क्या चाहिए, अमन चैन और शांति चाहिए। बहुत बड़ी बात, तो दोनों के बीच में ये समझदारी है, और वही अमन और चैन और शांति सिर्फ और सिर्फ नवीन पटनायक दिला सकते हैं। दूसरी बात आती है मेरी, थोड़ा लंबा कर रहा हूं जी जी, दूसरी बात यह आती है कि बीजू जनता दल ने क्या दिया है और हम क्या दे सकते हैं ताकि हम वोटर्स को वोट देने कहें। हाँ। तो वोटर्स से एक ही चीज कहूंगा कि हमारे पास सब कुछ है, हमारे को जैसे कि हमारे वाहिद भाई ने कहा कि बच्चों को कमाने का कैपेसिटी है, भीख ना मांगे, अल्लाह ताला ने तुम्हें तौफीक दिया है कि तुम कमा सकते हो, सिर्फ एक चीज हमें चाहिए, वो है सर उठा के इज्जत के साथ जीना, वो अधिकार एक ही पार्टी दे सकती है, नवीन पटनायक की पार्टी। और वोटर्स से यही मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप सारे तमाम वोटर्स सर ऊंचा करके गौरव और गर्व के साथ जियो और संघ चिन्ह को वोट देके 100% आपको जिताना है, और आप जिता रहे हो, और ये बात मुझे पता है, उसके लिए मैं पहले ही मैं तमाम वोटर्स को शुक्रिया अदा करूंगा कि आप लोग हमारे साथ हो। थैंक यू सो वेरी मच। ଆପଣଙ୍କୁ କେମିତି ଲାଗୁଛି ଏଥର ନିର୍ବାଚନରେ ବିଜେଡ଼ିର ସ୍ଥିତି କେମିତି ଅଛି ବାଲେଶ୍ୱରରେ ଖାସ କରି, ଆଉ ଆପଣ ଭୋଟରମାନଙ୍କୁ କ'ଣ କହିବାକୁ ଚାହିଁବେ? ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ବାଲେଶ୍ୱରରେ ବିଜୁ ଜନତା ଦଳର ସ୍ଥିତି ବହୁତ ଭଲ ଅଛି, 2014 ଅପେକ୍ଷା ବି ଏଥର ଆହୁରି ଭଲ ଅଛି, ଆଉ ୟାର ସବୁଠୁ ବଡ଼ ପ୍ରମାଣ ହେଉଛି 19 ବର୍ଷ ଧରିକି ଯେଉଁ ସରକାର ଆମକୁ ଶାନ୍ତି ଶୃଙ୍ଖଳାର ସହିତ ଚଳେଇକି ଆସିଛି, ସେଇଟା ହେଉଛି ସବୁଠୁ ବଡ଼ ପ୍ରମାଣ କି ଆମେ ଓଡ଼ିଶାରେ ବହୁତ ଖୁସିରେ ଅଛୁ ଅନ୍ୟ ରାଜ୍ୟ ତୁଳନାରେ। ତେଣୁ ଏଠି ହଁ, ବିରୋଧୀମାନଙ୍କର ବି ତାଙ୍କ ଭାବନାଟାକୁ ଆମକୁ ସମ୍ମାନ ଦେବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ। ବିରୋଧୀମାନଙ୍କର କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ହେଉଛି ସେମାନେ ସରକାରଙ୍କ ଯୋଜନାକୁ ବି ବିରୋଧ କରିବେ, ସେମାନେ ନିଜ ଭଏସ୍ ରେଜ୍ କରିବେ, ତ ବିରୋଧୀଙ୍କର କାମ ସେଇଟା। କିନ୍ତୁ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଅନ୍ୟ ସବୁ ରାଜ୍ୟ ତୁଳନାରେ ବିଜୁ ଜନତା ଦଳ ଓଡ଼ିଶାରେ ଓଡ଼ିଶାବାସୀଙ୍କୁ ଯେତେ ଖୁସିରେ ରଖିଛନ୍ତି, ତ ତା ପାଇଁ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ମୁଁ ମାନ୍ୟବର ନବୀନ ପଟ୍ଟନାୟକଙ୍କୁ ଅଶେଷ ଅଶେଷ ଧନ୍ୟବାଦ। अब्दुल गनी साहब, आपसे वही ये है कि आप कुछ अकलियती समाज के लिए कोई अच्छा पैगाम, कोई अच्छा योजना जो बीजेडी उनको देना चाहती हो, जिसके लिए अकलियती समाज जो है बीजेडी को वोट करे, क्यों वोट करे, आप खुद जो है उनसे अपील कर सकते हैं। मैं एक जो अंदरूनी मेरे पास में रिपोर्ट है जी, पहले उड़ीसा वाले को जी, सारे हिंदुस्तान के माइनॉरिटी भाई और बहनों को बोलना चाहता हूँ जी। एक मेरे पास में है रिपोर्ट जी, ये आंकड़ा जो है ये जो दिखाता है गवर्नमेंट जी जी, जो 11% है 14% ये है, ये ठीक है जी, लेकिन वोटर अगर हम लोग देखें जी, तो उस हिसाब से 49% क्रिश्चियन हिंदू क्रिश्चियन मुस्लिम पंजाबी सिख ये जितने सारे लोग हैं माइनॉरिटी में आते हैं
49% आते हैं वोटर जी, और इसलिए मैं इस चैनल के माध्यम से बोलना चाहता हूँ कि बीजू जनता दल को तो 100% आप लोग वोट जी, साथ साथ में जो बीजेपी वालों का जी जो मुद्दा है जी, ये आंकड़ा को छुपाया जा रहा है जी। इसके कारण ये है कि उन लोग चाहते हैं 19 के बाद में जो इलेक्शन होगा ये आखिरी इलेक्शन हिंदुस्तान में होगा और दोबारा उन लोग करेंगे इस इलेक्शन के बाद में। मैं आपसे माफी चाहूंगा कि हम यहाँ पे जो है कोई नेगेटिव मेरी बात सुन लीजिए, उस तरह की बात मैं कराऊंगा यहीं पे, जब उनके नुमाइंदे होंगे आपके इल्जाम पे वो जवाब देने के लिए वहाँ हाजिर होंगे, मैं ऐसा सवाल जो है वहाँ पे उठाऊंगा और दोनों के जो है आमने सामने उनके गैर मौजूदगी में अगर उनके खिलाफ आप बोलते चले जाएं, मैं रेडी हूँ, मैं बुलाऊंगा, मैं बुलाऊंगा यहीं पे डिबेट कराऊंगा, उनके नुमाइंदे भी रहेंगे। आप मैं चाहता हूँ कि कुछ पॉजिटिव बातें कह के अपने वोटर को जो है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि जो हमारे आज 19 साल 20 साल होने जा रहा है बीजू जनता दल की सरकार, आप देख लीजिएगा सोरों का दंगा हो, भद्रक का दंगा हो, अभी हाल ही में महीना भर पहले होगा शायद रामना में हुई थी जी, सीएम बोले जो तुरंत जाओ और तुरंत उसको जो भी है उसको मिटाओ, उसको खत्म करो, काबू में लाओ उसको, तो वो तुरंत काबू में आया था जी। तो ये आप हिंदुस्तान में किसी भी स्टेट में आप नहीं पाएंगे जो इतना जल्दबाजी में ये लड़ाई दंगा इसको रोकना किसी बस की बात नहीं है, वो सिर्फ नवीन पटनायक ही जी का। और मैं तो इसलिए हमारे माइनॉरिटी भाई और बहनों लोग को कहना चाहता हूँ कि और 20 साल हम लोग कैसे शांति और अमन से हम लोग रह पाएंगे, अपना बच्चा बाल बच्चा गाँव शहर ये सारे लोगों को लेके, तो उसके लिए हम लोग को 100% वोट अभी 2019 के इलेक्शन में उससे नवीन जी को और बीजू जनता दल को ही देना पड़ेगा हम लोग, तभी हम लोग खुश रह सकते हैं। अमन के साथ रहने के लिए बीजेडी को जो है सपोर्ट करना जरूरी है, बहुत जरूरी आपके है। इसका निचोड़ पैगाम समझ में आ रहा है जी, शुक्रिया। हम तर्जुमान टीवी चैनल रो मैनेजिंग एडिटर श्रीयुक्त मधुसूदन मिश्र, साई शिशु विद्या मंदिर रो प्रिंसिपल, जड़े शिक्षक, जड़े उच्चकोटीर ओडिया कवि एवं भल संयोजक, मु पचारि जे आपण समस्तंकर आलोचना शुणिले आ बीजेडी माइटी सेल रो ये थिले तांको सहित आम तापस बाबू अच्छा, आपण को आलोचना केमिति लागिला आ आपण कौन कहिबाक चाहिबे, कौन मत रखिबाक चाहिबे? बहुत भल समस्ते आंसर दे 100% मत लगे कहीं कहीं भी कम कहीं मत लगे आंसर गुड़ी सब ठीक थी आना तो जो उठेले कथाटी जो सार कहते आम ये जो आम सलीम भाई जो अमन कथा भी कहले आम से भी चाहूँ आम स्टूडियो भी से चाहूँ जे कौन प्रकार इटी कथाट भाइराल न हो अन्य दल जो आसवे से कथाटा उठेबे कहीं जो आम आग को यह विभिन्न पार्टी को नहीं आम ये तर्क वितर्क चलो आपण मन अच्छे आपत प्रश्न कर तार एनसर अगर दल देवे सी प्रश्न कले तार एनसर आपड़ देवे कि आम जो डाकुच विभिन्न दल ये आसपर दल आभिमुख्य आपर से ही आम चाहूँ आम भी जो आशा नहीं डाकी मुझुची तार एनसर आम पाइ समस्त से स्टूडियो तरफ आम धन्यवाद दूच आपण मन को आपणकर दल आग को जो आशा रखी पूर्ण हो। धन्यवाद सर। नाज़रीन किराम, आपने देखा बीजेडी अखिलेती सेल के अहदेदारान से सवालात हमने किए, जो अखिलियतों के दिलों में जहनों में जो सवालात उठते हैं हमने कोशिश की कि हर सवाल को हम यहाँ पे इनके सामने रख सकें और उन्होंने अपने जवाब रखे हैं, उनसे आप कितना मुत्तफिक हैं, कितना आप उसके साथ एग्री करते हैं ये आप पे छोड़ते हैं,
फिर किसी दिन इस तरह के एक डिस्कशन में, एक महफिल में फिर आपसे मुलाकात होगी, फिर कुछ नुमाइंदों को हम बुलाएंगे, फिर किसी पार्टी के साथ जो है हम इस तरह के गुफ्तगू करेंगे। खुदा हाफिज़।